अस्सलाम वालेकुम जी। आज आपको बताएंगे एसी में जो T1 कंप्रेसर है और T3 कंप्रेसर है उसमें क्या फ़र्क है। कस्टमर हमारे पास आके भी पूछता है, हमसे ऑनलाइन रब्ता भी करता है, वो पूछता है कि इनमें डिफरेंस क्या है, हमें डिफरेंस बताएं। तो आज आपको डिफरेंस इनमें बताएंगे। बेसिकली T1 जो कंप्रेसर था वो आपका 48 डिग्री के बाद जो है अपनी कूलिंग ड्रॉप कर देता था, अपने BTUs ड्रॉप कर देता था, जिससे वजह से कूलिंग जो है आपके रूम में होती नहीं थी। उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए कंपनीज ने T3 कंप्रेसर निकाला। वो आपका जो है 60 डिग्री तक भी जो है अपने BTUs ड्रॉप नहीं करता और कॉन्स्टेंटली आपको कूलिंग जो है वो देता रहता है आपके रूम में। अगर इसमें आपका कमरा है 12 बाई 12 का, तो उसमें आप 1 टन का जो है T3 कंप्रेसर के साथ लगा सकते हैं। चाहे ऊपर वाला पोर्शन है या नीचे वाला है, तो आप T3 उसमें 12 बाई 12 में कर सकते हैं। अगर कमरा आपका 15 बाई 15 का है या 12 बाई 18 का है, 14 बाई 18 का है, 14 बाई 14 का है, तो उसमें 1.5 टन का T3 कंप्रेसर वाला AC जो है वो आपको सूट करेगा। अगर इस पे बड़ा साइज़ है आपके रूम का, तो 2 टन उसमें आप लगवा सकते हैं। इसमें कंपनीज़ की बात करें तो तमाम कंपनीज़ ने जो है अब T3 कंप्रेसर के साथ जो है एसी देना शुरू कर दिए हैं। इसमें पेल है, ओरिएंट है, डोलंस है, ग्री है, TCL है, हायर है, सब में T3 कंप्रेसर के साथ जो है एसी इस वक्त आ रहे हैं। T3 कंप्रेसर वाले जितने भी एसी हैं वो एम अब्दुल्ला इलेक्ट्रॉनिक्स में मौजूद हैं। कैश के साथ साथ इसको आप इंस्टॉलमेंट पर भी हासिल कर सकते हैं। 40,000 दें, 60,000 दें, 50,000 दें, इसमें तमाम एसी के पैकेजेस मौजूद हैं। 50,000 में अपना एसी आप घर लगवा सकते हैं, घर बैठे बैठे भी हासिल कर सकते हैं, हमें ऑनलाइन भी रब्ता कर सकते हैं। हमारे पास विजिट ज़रूर करें या हमें ऑनलाइन रब्ता करें।